अस्सलाम वालेकुम जी। वैसे सारे ठीक है, सो मैं भी ठीक। आज द व्लॉग करने पर स्टार्ट। चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर कर दियो। मैं सवेर नाल उठ्या खैर जब मेरे अंदर जल्दी जल्दी उखड़ गई। मैं खैर भला पानी का गिलास भरिए, मैं कि पानी चाऊँ पानी पीऊँ आदमी कलर फ्रैश थी। अज मैं पानी का गिलास पीते पानी पीवन तो बाद मैं क्यों ज़रा फ्रैश थी मूड शूट सही करें भला व्लॉग बाकायदा स्टार्ट कर भला मैं पानी पी के सीधा गया फ्रैश थे, कपड़े चेंज किए भला मैं मुँह को देखने पै गया भी फ्रैश था या क्या ना। पानी जो पीते सवेर नाल भला मैं चाय नाल नाश्ता किते। खैर चाय मैं नाश्ता कर बहुत ही मज़ा आए। नाश्ता मैं किते नाश्ता करने तो बाद मैं सोचने पै गया भी हुण मैं क्या करना है। खैर जी मज़ा तो मेरे को बहुत आया, लेकिन मैं सोचने पे गया करना गया। लेकिन मैं पहुँच गया अपने दोस्त की दुकान पर बेच आए पुछते कंटेंट क्या बनाऊँ। खैर जी कैमरा मैन ही मेरा इो आंदा ये खैर दुकान पर कोई काम शाम कर मैं कि लेस चाले इं कि कैश कर। कैश के मामले मैं बहुत मट्ठा, मेरे को कैश नहीं लेस तले वहीं पर। खैर जी मैं गया मैं लेस चाहते मैं कि रेस के तले ना प्यारा गलती मेरी कैश नहीं कर सकिया। भला वलिया घर वाले को आके मैं दाल चावल पका लिया क्योंकि पके पर दाल में ख़ास पसंद गए नहीं नाल मैं चावल ला के दाल चावल खा के। खैर जी मेरे फेवरेट हैं, लेकिन एक दफ़ा मैं मुल्तान खादन वो दाल चावल मेरे को नहीं भूलते। वो तो बाद स्टार्ट थी गया बारिश जरी कि दूजा बीमार थी नहीं खड़ी है जैसी वजह को बहुत मुश्किल थी पर मेरे को लाइट होने का नहीं व्लॉग अपलोड कराने। बारिश मट्ठी तई है तो मेरे दोस्त है कि जुलते हैं समोसे खंदे हैं। तीजा दोस्त है उमैर भाई ने बहुत चंगे दोस्त हैं सारे असा क्यों अगर रुशान भाई साहब को मिल गए सब बहुत चंगा सरप्राइज़ मिले कि रुशान भाई साहब को अजकल टाइम नहीं पर घट वध मिलते बिजी होंगे पढ़ाई में। रुशान भाई को मिलने तो बाद असा पहुँच गए मिल से तो भी और समोसे खंदे हैं। लेकिन मेरा दोस्त गया तो बारिश का मौसम सारा रश हुआ कि नहीं मिलते समोसे आज सारे को नेड़े नहीं आने। यार जी मैं क्यों खाली आते नहीं से वेंदे वो तो बाद अस अंबे वाली रेहड़ी तो पहुँच गई मैं क्यों हाँ